इन जानवरों की उबासी बहुत खतरनाक है। सबसे पहले पेलिकन जब अपना मुंह उबासी के लिए खोलता है तो ऐसा लगता है कि मानो ये अभी एक इंसान को ही निकल जाएगा। नेक्स्ट है गोरिल्ला, जो कि उबासी लेते वक्त बहुत ही खतरनाक लगते हैं, मानो कि ये अभी कच्चा चबा जाएंगे। नेक्स्ट है हैमस्टर, जो कि पहले मुझे बहुत क्यूट लगते थे, पर जब से इन्हें उबासी लेते देखा है तब से ये क्यूट कम मॉन्स्टर ज्यादा लगते हैं। नेक्स्ट है ये टर टर करने वाले फ्रॉग, जिनकी उबासी मुझे लगा था बहुत खतरनाक होगी, पर ये तो बहुत ही क्यूट तरीके से उबासी लेते हैं। नेक्स्ट है स्नेक, जो कि दिखने में खतरनाक होते हैं और डसने में भी जहरीले होते हैं, और उबासी लेते वक्त ये तो और भी खतरनाक लगने लगते हैं।